हेलो स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू दिस लेक्चर। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द डीएमए ऑपरेशन एंड द आईसी नंबर इज 8257 और इट इज आल्सो एड्रेस्ड एज 8237। सो व्हेनेवर यू कम अक्रॉस दीज टू आईसी नंबर्स, इट मींस दैट यू हैव टू एक्सप्लेन द ऑपरेशन ऑफ डीएमए। डीएमए इज फुल फॉर्म इज डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। So in the last lecture, I started the discussion on DMA, but due to some technical error, it was not properly, transmitted through the end of the YouTube. So I am recording the slides for you, and इसके जो आपके जो notes हैं वो मैं दे दूँगा, उसमें आप लोग इसको पढ़ लेना, ठीक है? So let us start the discussion. What is DMA? Look at this slide. This slide shows the basic DMA operation. Now, this is the microprocessor which has the address and data buses. This is the address bus, this is the data bus, and this is the control bus. All these buses are required to access the memory actually, because memory is not the inbuilt part of the microprocessor. The processor we are discussing, that is the 85 or 86 or 88, memory is not the internal part of the microprocessor. We have discussed this particular theory and number of times previously as well. So memory is actually interfaced with microprocessor, and these buses help microprocessor to interface the memory. Okay, now what is the task? The DMA controller is acting between microprocessor and peripheral device. So this peripheral device can be any IO device, any input output device which wants to access the memory directly. Let me show you. So let me take a pointer and try to explain you. So if the peripheral device directly want to access the memory, then this DMA controller helps the access of memory directly without the intervention of microprocessor. So there are two simultaneous operation that take place in this particular theory or behind this operation of the DMA. Kya hai wo operation? Sabse pehle to this peripheral device needs to generate the request to DMA controller ki bhai mujhe memory ka access chahiye. To kaun jo hai wo request generate karega? Sabse pehle peripheral device generate karega. Kisko generate karega? DMA controller ko. डीएमए कंट्रोलर को जैसे ही रिक्वेस्ट मिलेगी, कैसे जनरेट करता है वो? ये डीआरक्यू सिग्नल जनरेट करता है. कौन जनरेट कर रहा है? पेरिफेरल डिवाइस. डीआरक्यू मींस डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस की रिक्वेस्ट. इट इज रिक्वेस्ट फॉर डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस. इट इज गिवन टू डीएमए कंट्रोलर बाय पेरिफेरल डिवाइस. अपॉन एक्सेप्टिंग और अपॉन रिसीविंग दिस रिक्वेस्ट, इट गिव्स द रिक्वेस्ट टू microprocessor by issuing a signal called HRQ. HRQ means hold request, and there is a pin called hold that we already discussed in case of 85 as well, in case of 86 as well. So upon receiving the hold request, processor goes into tri-stated condition. Tri-stated condition means, as I was explaining in the previous slide, previous lecture, tri-stated means there are three states: 0, 1 or don't care. So processor goes into don't care condition. You cannot determine whether it is operating or whether it is not operating. It is a open condition. It is a high impedance condition. It is like you cut the wire between two points, so there will be no current supply. If you cut the wire, the impedance will become high. You cannot determine any logic in between the wires. So it is like that condition. So buses are tri-stated. So when I say tri-stated, we cannot determine the condition of the buses. Before processor goes into tri-state, what it does, it actually completes the current machine cycle before going to that particular state. Okay, it is clear. So this is the first operation. What operation we have just seen? Peripheral device is requesting DMA controller through issuing the DRQ, and then DMA controller is requesting microprocessor by issuing the hold request command. In response to that, hold acknowledgement has been issued by the microprocessor that I have received your request, and now I am issuing my address, data and control bus to you. To you means to whom? To DMA controller by issuing this HLDA.
So HLDA has been received by the DMA controller. Now, when DMA controller has been received the acknowledgement and it has taken over the command of address bus, data bus, and control bus, it now acknowledges the peripheral device by issuing the signal DMA acknowledgement that I am now allowing you, means whom, the peripheral device to access the memory directly through my control. So DMA acts as master as well, acts as slave as well. When it acts as master, when DMA is controlling the peripheral device to control the memory. When it acts as slave, when DMA is requesting the processor to give me the control of address, data, and control bus. Okay, so there are two simultaneous operation, master and slave operation, that we will see when we are going to see the architecture of DMA controller, that is the architecture of IC8257 and IC8237. Okay, let us go and see that. So here the features of DMA are, it is a 4 channel direct memory access IC. Okay, I have already mentioned the IC number here and at the beginning of the presentation as well. And so 4 IO devices can be interfaced to DMA, because it has 4 IO devices can be simultaneously interfaced, because it has 4 channels. So 4 channel hai, ek ek channel se aap ek ek devices ko kya kar dijiye, interface kar dijiye. Intel ne design kiya hai, each channel has actually the, it is, each channel has 16 bit address and 14 bit counter. 16 bit address means 2 to the power 16. How much address we can access? 2 to the power 16 equals to what? 64 kilobyte. All of you know this. 64 kilobyte. And it is a 14 bit counter. 2 to the power 14 means 16K. So it can count up to 16K. Okay, what, this is the meaning of the 16 bit address and the 14 bit counter. It provides chip priority resolver that resolves priority of the channel in fixed or rotating mode. So there are 4 channels. अब 4 channel से request आ रही है, तो किस channel को priority देनी है? पहले को देनी है, दूसरे को देनी है, तीसरे को देनी है, चौथे को देनी है? तो ये priority resolver होता है जो इस priority को resolve करता है, और वो priority fixed भी हो सकती है और rotating भी हो सकती है. क्या है fixed और क्या है rotating? We will see in the further slides. It provides on-chip channel inhibit logic. ठीक है, ये सारे जो लॉजिक है ऑन चिप अवेलेबल है. इट जनरेट्स अ टीसी टर्मिनल काउंट सिग्नल टू इंडिकेट द पेरिफेरल दैट द प्रोग्राम नंबर ऑफ डेटा बाइट्स हैव बीन ट्रांसफर्ड. एक टर्मिनल काउंट होता है, जैसे वो काउंटर हमने देखा पिछली साइड में 14 बिट का काउंटर है. अब उसको जितने भी नंबर से आपने लोड कराया, जैसे वो काउंट अचीव हो गया, इसका मतलब प्रोसेसर वहीं पे, प्रोसेसर मतलब डीएमए कंट्रोलर वहां पे क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा. दैट टर्मिनल काउंट हैज बीन अचीव्ड, इट मींस दैट नंबर ऑफ डेटा हैज बीन ट्रांसफर्ड और रिसीव्ड. ओके, सो इट जनरेट्स मार्क सिग्नल टू इंडिकेट द पेरिफेरल दैट 128 बाइट्स हैव बीन ट्रांसफर्ड. सो एक लेवल सेट किया गया है मार्किंग का 128 बाइट्स पे, कि 128 बाइट्स का डेटा का ट्रांसफर हो जाता है तो एक मार्क सिग्नल जनरेट होगा जो इंडिकेट करेगा पेरिफेरल को कि भाई 128 बाइट डेटा ट्रांसफर हो गया है. ठीक है, इट रिक्वायर्स सिंगल फेज क्लॉक, सिंगल फेज क्लॉक चाहिए इसको. द मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी व्हिच अ डीएमए कंट्रोलर ऑपरेट्स इन इट इज 3 मेगाहर्ट्ज एंड द मिनिमम फ्रीक्वेंसी इज 250 हर्ट्ज. ओके, सो इट इज कॉम्पेटिबल विथ एनी ऑफ द प्रोसेसर. यू कैन यूज इट विथ 85, यू कैन यूज इट विथ 88, यू कैन यूज इट विथ 8086 एंड इट इज कॉम्पेटिबल विथ ऑल. Now it executes 3 DMA cycles, DMA read, DMA write and DMA verify. We will see this in the later slides, what are these cycle mean. And then it provides AEN signal that can be used to isolate CPU and other devices from the system bus. AEN signal ka kaam kya hai? CPU ko isolate kar dena. CPU ke andar hi to processor hai. To wo processor ko system se kya kar deta hai? Isolate kar deta hai. It is operated in 2 modes. It is operated in 2 modes. कौन कौन से मोड में ऑपरेट करता है? मास्टर मोड और स्लेव मोड. मैंने आपको बता दिया स्टार्टिंग में कि मास्टर स्लेव मोड क्या है. ठीक है, जब कंट्रोल होगा प्रोसेसर के पास तो डीएमए कौन से मोड में होगा? स्लेव मोड में. और जब कंट्रोल होगा डीएमए के पास तो डीएमए कौन से मोड में होगा? मास्टर मोड में. एज सिंपल एज डेट.
This is the pin diagram of DMA controller. Now, let me tell you, nobody is going to ask the DMA controller's pin diagram in the examination. But since we are studying the IC 8257, 8237, we should know about the pin diagram of DMA. Okay, so it is IO read, IO W bar, MEM bar, MEM, IO read, IO write, memory read, memory write, mark, ready, HLDA, address strobe, AEN, HRQ. All the signals are there, DRQ, DRQ2, मतलब DMA की request है ये सारी, ये DMA के सारी acknowledgements हैं, ये data pins हैं, यहाँ से यहाँ तक के आप देख सकते हैं, और ये सब address pins हैं, ठीक है, ये वही terminal count जो हम लोग discuss कर रहे थे, ये VCC supply चाहिए होगी आपको, ठीक है, clock चाहिए होगा आपको, और आपको ground भी चाहिए होगा, तो ये सारी pins हैं, हम लोग इसको थोड़ा discuss कर लेते हैं कि किसका क्या role है. तो जो D0 से D7 है, इट इज अ बाई डायरेक्शनल ट्राई स्टेट बफर्ड मल्टीप्लेक्स डेटा बस है ये, है ना, और इसका ड्यूअल रोल है. डेटा बस के जैसे तो एक्ट करता ही है, साथ में ये एड्रेस भी बन जाता है. कैसे बन जाता है हम लोग, मैं आपको बताता हूँ. इन दिस स्लेव मोड इट इज बाई डायरेक्शनल डेटा बस, मतलब जब डेटा मूव करता है, जब स्लेव मोड में होता है. स्लेव मोड मतलब जब प्रोसेसर कमांड कर रहा है, जब प्रोसेसर डेटा भेज रहा है किसको, डीएमए को, तब वो स्लेव मोड में हुआ, तब ये डेटा बस के जैसे एक्ट करता है. लेकिन जब ये मास्टर मोड में चला जाता है ना, तो ये यूनिडायरेक्शनल एक्ट करने लगता है, और जो हायर ऑर्डर एड्रेस बस है ना, किसके पास, 8086 के पास, कहां से कहां तक, A8 से लेकर के A15 तक, वैसे तो उसके पास 20 एड्रेस लाइंस है, बट हम यहाँ पे मैंने बताया आपको कि डीएमए के पास कितनी एड्रेस लाइंस है, 16 एड्रेस लाइंस. तो वो 2 to the power 16, डीएमए के पास 16 एड्रेस लाइंस कैसे है वो बताने का है. आप देखो जरा पिन डायग्राम, अगर मैं थोड़ा सा आपको प्रीवियस स्लाइड में ले जाऊं, इसके इसमें थोड़ा सा प्रीवियस स्लाइड में जाना यहां से मुझे लग रहा है डिफिकल्ट, बट चलिए कोई बात नहीं. जब मैंने पिन डायग्राम एक्सप्लेन कर रहा था तो आपको मैंने बताया था कि वहां पर आपके पास A0 से A7 तक ही लाइंस थी. तो अगर A0 से A7 तक ही लाइंस हैं, तो इसका मतलब 2 to the power 8 आई कैन एक्सेस ओनली 256 ऑफ बाइट्स ऑफ डेटा. बट अगर मुझे, मैं बोल रहा हूँ, अगर 16 एड्रेसेस है, 2 to the power 16 मतलब 64 किलोबाइट्स, ह्यूज डिफरेंस इज देयर, है ना. तो उस समय पे ये जो हायर ऑर्डर एड्रेस है ना, वो किसके थ्रू एक्सेस होते हैं, एक्चुअली इस डेटा बस के थ्रू एक्सेस होते हैं. कौन से मोड में, जब डीएमए कौन से मोड में होता है, मास्टर मोड में होता है. आई विल एक्सप्लेन दिस कॉन्सेप्ट अगेन जब हम लोग लास्ट में इसके आर्किटेक्चर में आएंगे, तो ठीक है, तब मैं आपको फिर से बताऊंगा ये, जब आपको और क्लियर हो जाएगा, ठीक है. तो IOR जो है वो IO read के काम आता है, बताने की जरूरत नहीं है, इसमें ज्यादा कुछ स्ट्रेस देने की बात नहीं, हम लोगों ने इसको पहले भी देखा है, फंक्शन आप लोग पढ़ लेना स्लाइड से. IOW जब IO writing का काम करेंगे तो उसके काम आएगा, ठीक है. ऑब्वियसली जो है ये मास्टर मोड और स्लेव मोड, इसका काम अलग अलग रहेगा. जब हम लोग आर्किटेक्चर देखेंगे तो मैं आपको फिर से बता दूंगा इसको. क्लॉक का काम क्लॉकिंग प्रोवाइड करना है, TTL क्लॉक यूज होता है, ठीक है. रिसेट का काम रिसेट करना है. A0 to A3 ये जो है बाई डायरेक्शनल लाइन्स हैं, और A0 A3 का बिल्कुल स्पेसिफिक रोल है. देखो, इन स्लेव मोड दीज लाइन्स आर यूज एज एड्रेस इनपुट लाइन्स एंड इंटरनली डिकोडेड टू एक्सेस द इंटरनल रजिस्टर्स. अब ये इंटरनल रजिस्टर में कौन कौन से, मतलब चैनल के अंदर जो रजिस्टर्स हैं उसको अगर मुझे एक्सेस करना है, स्लेव मोड में होने का मतलब क्या है, प्रोसेसर कमांड दे रहा है इसको, प्रोसेसर इज द मास्टर, तब जो है ये A0 से A3 जो है वो बाई डायरेक्शनल लाइन्स हो जाती हैं, क्योंकि उसको कमांड लेना भी है और डेटा पास ऑन भी करना है. Are you getting my point? A0 to A3 की बात कर रहे हैं, 4 address lines की बात कर रहे हैं हम लोग, A4 से A7 की बात ही नहीं की अभी तक हम लोगों ने. Total 8 जब तक नहीं मिलेंगे तब तक आपका 8-bit address नहीं बनेगा. तो इसमें से जो A0 से A3 है वो bi-directional होते हैं. तो slave mode में जो है वो क्या करते हैं, internal register को decode करने के काम आते हैं. कब? जब processor master होता है. Clear है? आगे हम लोग architecture में और इसको समझते हैं. मैं जो जो भी points में pin diagram में cover कर रहा हूँ, architecture में आपको और clear हो जाएगा, ठीक है. इन द मास्टर मोड दीज लाइन्स आर यूज टू एड्रेस आउटपुट लाइन्स, ओके, A0 to A3 बिट्स ऑफ मेमोरी एड्रेस ऑन द लाइन्स. जब मास्टर मोड में होता है, जब डीएमए मास्टर मोड में चला जाता है, तब क्या होता है, ये एड्रेस लाइन की जैसे सेट करना स्टार्ट कर देते हैं. अभी थोड़ी देर पहले ये बाई डायरेक्शनल थे और डेटा भी ले रहे थे, ठीक है. तो नंबर ऑफ पिन को सेव किया गया एक्चुअली, मल्टीपल उसको रोल असाइन करके. जैसे मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि प्रोसेसर के आर्किटेक्चर में या किसी भी हार्डवेयर के आर्किटेक्चर में, द साइंटिस्ट ऑलवेज ट्राई टू सेव द हार्डवेयर इन ऑर्डर टू सेव द पावर कंजम्पशन, इन ऑर्डर टू सेव द कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्शन. C
CS, it is the active low pin, chip select line के लिए use होती है. In the slave mode, it is used to select the chip. और master mode में ignore कर दो इसको, कोई मतलब नहीं master mode में, क्योंकि processor master है, sorry, DMA master है ना. तो DMA जब master है तो आपको chip select करने की जरूरत नहीं है. Slave mode में processor select कर रहा है DMA को, इसलिए इसकी जरूरत है. ठीक है, slave mode का मतलब simple यही है कि जब processor master हो तब ये slave होगा, और जब ये master होगा तो processor तो concept में ही नहीं रहेगा, क्योंकि डायरेक्टली ये मेमोरी एक्सेस करेगा. A4 to A7, जैसे मैं आपको बता रहा था कि इस निबल के बिना तो आप एड्रेस लाइन को कंप्लीट नहीं कर पाओगे. तो ये जो एड्रेस लाइंस हैं वो आपको पूरे डीएमए के मास्टर मोड में काम आती है जब आप एड्रेस जनरेट करते हो. ठीक है, रेडी पिन आपको कई बार बता चुका हूँ, अगर ये असिंक्रोनस इनपुट लाइन है दोनों मास्टर और स्लेव के बीच में, अगर रेडी पिन है तो इसका मतलब यही है कि उन दोनों के बीच में सिंक हमको एस्टेब्लिश करना है और उस सिंक के थ्रू हमको काम करना है. ये होल्ड रिक्वेस्ट जैसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, ये होल्ड एक्नॉलेजमेंट, मेमोरी रीड साइकिल, मेमोरी राइट साइकिल, है ना, ये मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ये सारी चीजें हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं. एड्रेस इनेबल है ना, ये क्या करता है, आइसोलेट कर देता है सीपीयू को सिस्टम के डेटा, सिस्टम डेटा बस और सारे इसको बसेस को सीपीयू से, ताकि जो कंट्रोल है वो किसके पास हो, डीएमए के पास हो. ठीक है, एड्रेस स्ट्रोब जो है वो है कंट्रोल आउटपुट लाइन, और इट इज यूज टू स्प्लिट डेटा इन दी एड्रेस लाइन. ठीक है, मास्टर मोड में काम करता है, असली मोड में इग्नोर कर दो इसको, मास्टर मोड में मतलब जब डीएमए काम करेगा तब. ठीक, तो टर्मिनल काउंट में बता चुका हूँ, स्टेटस ऑफ द आउटपुट लाइन है, एक्टिवेट हो जाती है जब आपका काउंट पूरा हो जाता है कि भाई इतने काउंट तक के हमको ट्रांसफर करना है. मार्किंग की बात भी हम लोगों ने पहले की है. ठीक है, ये तो रिक्वेस्ट के लिए जो होता है, और ये एक्नोलेजमेंट के लिए होता है, ये चार पिन है ना. तो बहुत ही सिंपल है इसका पिन का फंक्शन, आपको कोई पिन का फंक्शन स्पेसिफिकली पूछने भी नहीं वाला है. ब्लॉक डायग्राम आपको पूछेगा, आपको ब्लॉक डायग्राम बनाना है, सबसे इंपॉर्टेंट इसका ब्लॉक डायग्राम ही है. इसके ब्लॉक डायग्राम की प्रैक्टिस कीजिए, ऑपरेशन में वही एक्सप्लेन कीजिए जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ. ठीक, तो देखो बहुत ध्यान से कि चार चैनल हैं, चैनल 0, चैनल 1, चैनल 2, चैनल 3. ये चारों के चारों चैनल देखो 16 बिट के चैनल है, 16 बिट, मतलब 16 एड्रेस लाइन चाहिए इनको. और आप देखो ध्यान से, तो मेरे पास A0 से A3 ये 4 एड्रेस लाइंस है, और A4 टू A7 ये 4 एड्रेस लाइंस, टोटल 80 एड्रेस लाइंस हुई ना. तो 8 एड्रेस लाइन के थ्रू आप 16 बिट का एड्रेस कैसे एक्सेस करोगे. ये देखो, ये एड्रेस का रजिस्टर है, हर चैनल के पास दो रजिस्टर है, एड्रेस रजिस्टर और कंट्रोल रजिस्टर. एड्रेस रजिस्टर में एड्रेस स्टोर होंगे जिसके थ्रू हम उस मेमोरी को एक्सेस करेंगे जो प्रोसेसर के पास है. प्रोसेसर के पास ही मेमोरी है और प्रोसेसर के पास ही इंस्ट्रक्शन है, डीएमए के पास कोई मेमोरी और इंस्ट्रक्शन नहीं है. तो इसीलिए वो डिपेंडेंट है प्रोसेसर के ऊपर, उसके एड्रेस डेटा और कंट्रोल बस के ऊपर, और उसके इंस्ट्रक्शन सेट के ऊपर भी डिपेंडेंट है. इसीलिए सारे चैनल्स के अंदर दो रजिस्टर बनाए गए, एक एड्रेस रजिस्टर और कंट्रोल रजिस्टर. एड्रेस रजिस्टर का काम क्या है, उस मेमोरी के एड्रेस को एक्सेस करना, और कंट्रोल रजिस्टर का काम क्या है, जो हमको मिलेगा कमांड किससे, प्रोसेसर से, वो जाके लोड हो जाएगा किसमें, कंट्रोल रजिस्टर में. और कंट्रोल रजिस्टर के बिट्स के अकॉर्डिंग ये डिसाइड होगा कि इन विच मोड द 8257 आईसी और द डीएमए आईसी इज गोइंग टू वर्क. ओके, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि अच्छा हाँ, मैं ये बता रहा था कि 16 बिट का एड्रेस कैसे एक्सेस करेंगे अगर मुझे क्या करना है, 16 बिट के एड्रेस को एक्सेस करने के लिए अगर मुझे यूज करना है किसको, आपके एड्रेस लाइंस को. तो मेरे पास, मैंने देखा कि यहाँ पे मेरे पास 4 एड्रेस लाइन है, यहाँ पे 4 एड्रेस लाइन है, टोटल 80 हुई. तो मैंने आपको जैसे बताया कि ये जो D0 से D7 है वो भी एड्रेस लाइन के जैसे एड करने लग जाते हैं जब ये मास्टर मोड में चला जाता है. तो ठीक है, तो टोटल 8 ये और ये 8 मिलके 16 हो जाते हैं, और इस तरीके से डेटा एक्सेस होती है. डेटा लाइंस भी एड्रेस लाइन से सेट करने लग जाते हैं. ठीक, IOR, IOW, क्लॉक रिसेट, ये सब आप लोग जानते ही हैं, ये सारे पिंस का यूज हम लोगों ने देख ही लिया है. ये प्रायोरिटी रिजॉल्वर है जो रिजॉल्व करेगा प्रायोरिटी किसके बीच में, चैनल्स के बीच में. DRQ मतलब आप समझ लीजिए, इसको अगर मैं आपको बताऊं, लेट मी टेक अ पेन. यहाँ पे है मेरा IO डिवाइस, यहाँ पे मेरा IO डिवाइस है, और यहाँ पे है मेरा माइक्रो प्रोसेसर. तो ये जो IO डिवाइस है वो भेज रहा है रिक्वेस्ट किसको, इस पर्टिकुलर ब्लॉक डायग्राम को. किसका ब्लॉक डायग्राम है, 8257 का. और जैसे ही ये रिक्वेस्ट मिली, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस की रिक्वेस्ट, तो क्या कर रहा है, ये होल्ड रिक्वेस्ट भेज रहा है. किसको भेज रहा है, देखो आउटपुट लाइन है, इनपुट लाइन है किसके लिए, माइक्रो प्रोसेसर के लिए, और आउटपुट लाइन है किसके लिए, 8257 के लिए. फिर यहां से मुझे इनपुट लाइन मिली, यहां से किसको मिली, 8257 को. क्या है वो, होल्ड एक्नॉलेजमेंट, और उसके एक्नॉलेजमेंट के अकॉर्डिंगली ये क्या करेगा, डीएमए एक्नॉलेजमेंट भेजेगा किसको, आईओ को.
ये होता है प्रोसेस, ठीक है। जैसे मैं आपको वहां सबसे पहली स्लाइड में जो मैंने आपको बताया था, तो इस तरीके से वो काम करता है। तो राइट हैंड साइड में है आपके पास आईओ और लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास है माइक्रो प्रोसेसर, और बीच में ये बेचारा फंसा हुआ है कौन, 8257, जो ये डिसाइड कर रहा है कि कितने आईओ डिवाइस एक्सेस कर सकते हैं मेमोरी को डायरेक्टली, कब कब कौन कौन सा आईओ डिवाइस एक्सेस कर सकता है, इस चैनल से करेगा, इस चैनल से करेगा, इस चैनल से करेगा, इस चैनल से करेगा। सो ऑल दिस थिंग्स विल बी हैंडल्ड बाय 8257, ठीक है। आगे चलते हैं। डिस्क्रिप्शन जो है, इसमें फाइव मेन ब्लॉक्स हैं, डेटा बस बफर है, रीड राइट कंट्रोल लॉजिक है, कंट्रोल लॉजिक ब्लॉक है, प्रायोरिटी रिजॉल्वर है और डीएमए के चैनल्स हैं। बिल्कुल, डेटा बस बफर का काम मैंने आपको बता ही दिया। ट्रांसफर मोड स्लेव मोड में क्या करता है, स्लेव मोड में ट्रांसफर करता है डेटा बिट को माइक्रो प्रोसेसर और इंटरनल डेटा के बीच में, और जब मास्टर हो जाता है तो ये एक्ट करता है किसके जैसे, A2A15 हायर ऑर्डर एड्रेस लाइंस के जैसे, ठीक है। वैसे ही इट कंट्रोल्स रीड राइट कंट्रोल में, इट कंट्रोल्स ऑल इंटरनल रीड राइट ऑपरेशन। स्लेव मोड में इट एक्सेप्ट्स एड्रेस बिट्स एंड कंट्रोल सिग्नल फ्रॉम माइक्रो प्रोसेसर, और मास्टर मोड में इट जनरेट्स एड्रेस बिट्स एंड कंट्रोल सिग्नल। तो ये सारी चीजें होती है। कंट्रोल लॉजिक में इट कंटेन्स कंट्रोल लॉजिक, मोड सेट रजिस्टर एंड स्टेटस रजिस्टर। अब ये मोड सेट रजिस्टर मतलब कौन से मोड में काम करेगा आपका 8257, ये डिसाइड करना, और स्टेटस रजिस्टर मतलब 8257 जिस मोड में ऑपरेट कर रहा है, जिस फॉर्म में वो रन कर रहा है, उसका क्या स्टेटस है, ये बताना। तो कंट्रोल लॉजिक, मास्टर मोड, इट कंट्रोल द सीक्वेंस ऑफ डीएमए ऑपरेशन ड्यूरिंग ऑल डीएमए साइकल्स, इट जनरेट्स एड्रेस एंड कंट्रोल सिग्नल्स, इट इंक्रीमेंट 16 बिट रजिस्टर एंड डिक्रीमेंट 14 बिट काउंटर। ऑब्वियसली 14 बिट का काउंटर अगर मान लो 100 पे लोड है, तो 100 से 19 पे आएगा, 98 पे आएगा, कब तक, जब तक जीरो ना हो जाए। तो टर्मिनल काउंट जैसे ही जीरो हो जाएगा, पता चल जाएगा भाई कि हमको स्टॉप कर देना है, 16 बिट एड्रेस जो है उसमें एड्रेस रहेगा, ठीक है। इट एक्टिवेट, इट एक्टिवेट्स एक्चुअली, इट एक्टिवेट्स अ एचआरक्यू सिग्नल ऑन डीएमए चैनल रिक्वेस्ट, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं इसके। नेक्स्ट है हमारा, ये है आपका मोड सेट रजिस्टर। ये इट इज अ राइट ओनली रजिस्टर, क्यों, क्योंकि हमको मोड डिसाइड करना है, हमको मतलब प्रोसेसर को डिसाइड करना है, तो वी शुड गिव द कमांड एज अ यूजर टू प्रोसेसर एंड प्रोसेसर विल राइट द मोड रजिस्टर ऑफ द व्हाट 8257, दैट इज द डीएमए। क्या क्या होता है इसमें देखो जरा, एक सेकेंड। ऑटो लोड मोड होता है, ऑटो लोड मोड मतलब होता है जब हम प्रायोरिटी में काम करेंगे वन पे तो ऑटो लोड मोड में, जीरो पे तो रोटेटिंग प्रायोरिटी में काम करेंगे। टीसीएस वन करेंगे तो ये हो जाएगा स्टॉप आफ्टर काउंट, और अगर जीरो करेंगे तो स्टार्ट आफ्टर टर्मिनल काउंट, इनेबल करना डिसेबल करना। एक्सटेंडेड राइट मोड होता है, नॉर्मल मोड होता है। एक्सटेंडेड राइट मोड का मतलब जब आप और चाहते हैं कि डीएमए वर्क करता रहे तो उसको एक्सटेंडेड राइट मोड बोलते हैं, अदरवाइज नॉर्मल मोड होता है। रोटेटिंग प्रायोरिटी मतलब आप चाहते हैं कि चैनल जीरो के बाद वन आए, फिर टू आए, फिर थ्री आए, फिर वन आए, फिर टू आए, फिर थ्री आए, फिर वन, तो इस तरीके से ये होती है रोटेटिंग प्रायोरिटी। चैनल जीरो भूल गया तो जीरो वन टू थ्री, जीरो वन टू थ्री, ये रोटेटिंग हो गई। फिक्स्ड मतलब मुझे वन को ही देना है हमेशा, या मुझे जीरो को ही देना है हमेशा, ये फिक्स्ड हो। एनेबल और डिसेबल के हैं तो आपको चार कमांड तो इसी के मिल जाएंगे, ये देख लो आप, ये EN3, ये EN2, ये EN1 और ये EN0। जब वन रहेगा तो इनेबल, जीरो रहेगा तो डिसेबल, थ्री है तो चैनल थ्री, टू है तो चैनल टू, वन है तो चैनल वन, एंड जीरो है तो चैनल जीरो। एज सिंपल एज दैट, और वेरी वेरी इजी टू रिमेंबर एंड अंडरस्टैंड। ये जो है वो आप देख रहे हैं वो है स्टेटस रजिस्टर। स्टेटस रजिस्टर में देख लीजिए आप, ये जो टर्मिनल काउंट का स्टेटस बता रहा है कि ये जीरो है, कौन कौन से टर्मिनल काउंट में क्या क्या वैल्यूज हैं, उन सब की वैल्यू बता रहा है। तो ये रीड ओनली रजिस्टर है, इसको हम राइट नहीं करेंगे, जैसे वो राइट ओनली रजिस्टर था क्योंकि हम मोड सेट कर रहे थे, अब हम स्टेटस को रीड करते हैं, जैसे फ्लिप फ्लॉप होते हैं, हम उसके स्टेटस को रीड करते हैं। स्टेटस फ्लिप फ्लॉप पढ़ा है ना हम लोगों ने, तो हमने उसको रीड करते हैं। इट इज रीड ओनली रजिस्टर, इट टेल्स द स्टेटस ऑफ द डीएमए चैनल्स। टर्मिनल काउंट स्टेटस बिट्स आर सेट व्हेन टीसी सिग्नल इज एक्टिवेटेड फॉर दैट चैनल। तो इस तरीके से होता है। अपडेट फ्लैग, अपडेट फ्लैग का काम ये है भाई कि आप जो है कौन से मोड में ऑपरेट कर रहे हो उसको वो अपडेट करके बता देता है आपको, ठीक है क्या। तो अपडेट फ्लैग इज नॉट अफेक्टेड ड्यूरिंग रीड ऑपरेशन, उसको छोड़ दो आप। द अप बिट इज सेट ड्यूरिंग अपडेट साइकिल, इट इज क्लियर्ड आफ्टर कंप्लीशन ऑफ अपडेट साइकिल। अपडेट का मतलब फिर से अब रीस्टार्ट होना डीएमए के ऑपरेशन को, वो मतलब है अपडेट का, ठीक है। ये देखो
अपडेट जब जीरो होगा तब 80 जो 57 है वो अपडेट साइकिल को एग्जीक्यूट करेगा, और अदरवाइज वो क्या करेगा, डीएमए साइकिल को एग्जीक्यूट करेगा। ठीक है, तो ये मैंने बता दिया कि टर्मिनल काउंट वन मतलब एक्टिवेटेड है, चैनल जीरो मतलब ये एक्टिवेटेड और डीएक्टिवेटेड होना चाहिए यहाँ पे ना, ये डीएक्टिवेटेड होना चाहिए, ये मिस्टेक है यहाँ पे, डीएक्टिवेटेड। डीएक्टिवेटेड का बोलने का ये मतलब है कि टर्मिनल काउंट जो है अगर वन है इसका मतलब ऑपरेशन हो रहा है रनिंग कंडीशन में, जीरो है मतलब ऑपरेशन हैज बीन कंप्लीटेड, इतना ही मीनिंग है इसका। वैसे ही ये सारी चीजें भी है कि यहाँ पे आप लोग डीएक्टिवेटेड जो है ध्यान से नोट कर लीजिएगा, ये मिस्टेक है यहाँ पे। ठीक है, स्टेटस रजिस्टर जो है यहाँ पे एक तरीके से एग्जांपल देके बताया गया है आपको, 10000 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है भाई, ये तो सिर्फ एक एग्जांपल है, डिपेंड करेगा कौन सा चैनल एक्ट कर रहा है, कौन सा हम लोग एड्रेस ले रहे हैं। फर्स्ट एंड लास्ट फ्लिप फ्लॉप ये हर एक चैनल के पास होता है। इसमें क्या होता है, 8257 हैव 8 बिट डेटा लाइन एंड 16 बिट एड्रेस लाइन, 8085 इट इज गेटिंग 8 बिट डेटा इन साइमल्टेनियसली, और 8085 की बात कर रहा है ना, 8086 के साथ भी होता है, तो 8085 कैन नॉट एक्सेस 16 बिट एड्रेस, यहाँ पे कौन काम आएगा, 8086 काम आएगा, तो हम लोग तो 8086 के रिस्पेक्ट में पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो 8085 से भी हम लोग जैसे मैंने बताया कि उससे भी कॉम्पेटिबल है, इससे भी कॉम्पेटिबल है, दोनों के साथ आप लगा सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो 8083 लाइन, ये मैं बता चुका हूँ आपको, रिसेट के बारे में भी मैंने बता दिया है ना, इसमें कुछ नई चीज नहीं है। हाँ, ये जो फ्लिप फ्लॉप है उसका मतलब वन मतलब हायर बाइट ऑफ एड्रेस है और जीरो मतलब लोअर बाइट ऑफ एड्रेस है। भाई 8086 के साथ दोनों एड्रेस आएंगे ना, तो जब वो फ्लिप फ्लॉप की वैल्यू जीरो रहेगी मतलब हम लोअर बाइट को एक्सेस कर रहे हैं, और जब वो फ्लिप फ्लॉप की वैल्यू वन रहेगी तो हम किसको एक्सेस कर रहे हैं, हायर बाइट को एक्सेस कर रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, उस फ्लिप फ्लॉप का वही रूल है जो फर्स्ट और लास्ट लिखा हुआ था। मोड ऑफ ऑपरेशन, रोटेटिंग प्रायोरिटी मोड में हो सकता है, फिक्स प्रायोरिटी मोड में भी हो सकता है। रोटेटिंग प्रायोरिटी मैंने बता दिया आपको, फिक्स्ड मतलब प्रायोरिटी फिक्स होगी, टर्मिनल काउंट स्टॉप मोड होगा या तो ऑटो लोड मोड होगा या तो एक्सटेंडेड रन मोड होगा, ये सारी चीजें होती है जब हम फिक्स प्रायोरिटी की बात करते हैं। डीएमए के साइकिल या तो वो रीड हो सकते हैं, या तो वो राइट हो सकते हैं, या तो वेरीफाई हो सकते हैं। तो भाई देख लो, ये है T0 to T1, मैंने आपको बोला था जब मैं बता रहा था कि क्या रीड है, राइट है और वेरीफाई है। जब इन दोनों की वैल्यू जीरो होगी तो डीएमए वेरीफाई करेगा अपने ऑपरेशन को, 01 होगी तो राइट साइकिल एग्जीक्यूट करेगा, 10 होगी तो रीड साइकिल एग्जीक्यूट करेगा। राइट मतलब जब ये मास्टर होगा, और रीड मतलब जब ये स्लेव होगा, और जब ये दोनों होंगे वन तब ये इलीगल ऑपरेशन हो जाएगा, और वेरीफाई मतलब डीएमए अपने आप को ही वेरीफाई करेगा कि भाई जो मेरा ऑपरेशन है वो स्टार्ट मोड में, कहना चाहिए ना जब रीस्टेट होते हैं, जब हम रीस्टार्ट करते हैं तो वो वाला ऑपरेशन है। और ये है आपका काउंटर, एक्चुअली ये C0 से लेकर के कहाँ तक जा रहा है, C13 तक जा रहा है, कितने बिट है, 14 बिट। 14 बिट मतलब 2 to the power 14, 2 to the power 14 मतलब कितना काउंट कर सकते हैं हम लोग, एक्चुअली करिए कैलकुलेट, 2 to the power 14, 2 to the power 14 इक्वल्स टू होता है यस 32 किलोबाइट, तो इतना काउंट आप ले सकते हैं डीएमए साइकिल्स में, समझ रहे, दिस इज द ब्यूटी। और चार साइमल्टेनियस चैनल दिए गए आपको, है ना। सो दिस इज ऑल अबाउट द डीएमएस ऑपरेशन, क्या प्रिपेयर करना है आपको एग्जाम के लिए, आप इसका ब्लॉक डायग्राम प्रिपेयर कीजिए, आप इसके सारे रजिस्टर्स को प्रिपेयर कीजिए, मोड सेट रजिस्टर, स्टेटस रजिस्टर, है ना, काउंटर रजिस्टर, इन सारों को प्रिपेयर कीजिए, और जो मैंने आपको बताया है, आपको एक्सप्लेन किया, उसी को आपको अपने वर्ड्स में एग्जाम पे लिखना है। ठीक है, पहली स्लाइड इंपॉर्टेंट, पिन डायग्राम इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट, यस, बट द ऑपरेशन ऑफ द पिन्स आर इंपॉर्टेंट दैट वी हैव डिस्कस टुडे इन डिटेल। And this is the direct memory access which is there in your syllabus. So next lecture we are going to discuss about the 8255, that is the programmable peripheral interface. This is all for today's lecture. Thank you for listening and watching.